Assalamu alaikum dear student. Today we will discuss asthma regulation in animal of different environment. Different environment में जो animal रहते हैं उसका जो asthma regulation है वो discuss करें. There are various group of animal which can live in different habitats. Animal का different group है जो जिंदगी गुजारते हैं मुख्तलिफ habitats में. They have different adaptation of asthma regulation. इसमें जो asthma regulation का जो adaptation है वो मुख्तलिफ है. Hence we will discuss some of them. हम यहाँ इसमें से बातें डिस्कस करेंगे. Freshwater animal. All of almost all freshwater animal are asthma regulator. Freshwater में जो animal रहते हैं वो already ये asthma regulator है. They are hypertonic to outer environment. ये जो animal है ये hypertonic है. Outer environment. Problem. These animals face the problem of swelling by passive movement of water in their bodies. ये जो एनिमल है इनको जिस प्रॉब्लम का सामना होता है पैसिव मूवमेंट ऑफ वाटर का जो पैसिव मूवमेंट है इनकी बॉडी की तरफ. दूसरा दे आल्सो फेस द लॉस ऑफ सॉल्ट फ्रॉम देयर बॉडीज. और ये इसके बॉडी से जो सॉल्ट लॉस होता है इसका भी मुश्किलात का सामना करते हैं. एडाप्टेशन. These animals do not drink water to avoid swelling. ये जो एनिमल है ये वाटर ड्रिंक नहीं करते अवॉइड नहीं करते स्वेलिंग को. देयर किडनी रीअब्जॉर्ब द रिक्वायर्ड साल्ट. इसकी जो किडनी है इन जानवरों की तो रीअब्जॉर्ब करते हैं साल्ट को दोबारा. दे आल्सो गेट साल्ट फ्रॉम द बॉडी दे ईट. ये जो एनिमल है ये जो फूड खाते हैं उससे भी साल्ट को लेते हैं. They also actively transport salt from external dilute medium with the help of special salt cell ionocytes. ये जो एनिमल है ये एक्टिव ट्रांसपोर्ट के ज़रिए साल्ट को एक्सटर्नल डाइल्यूट मीडियम से जो स्पेशल सेल है साल्ट के लिए जानवर में आइनोसाइटिस के थ्रू लेता है. These animals remove extra water by producing वेरी डाइल्यूट यूरिन. ये जो एनिमल है ये रिमूव करता है एक्स्ट्रा वाटर को यूरिन के थ्रू. दूसरा मैरीन एनिमल. इन मैरीन एनवायरनमेंट बोथ आस्मा कन्फर्मर एंड आस्मा रेगुलेटर आर फाउंड. मैरीन जो हैबिटेट्स है एनिमल है इनमें ये जो ऑर्गेनिज्म है ये आस्मा कन्फर्मर और आस्मा रेगुलेटर इसमें पाए जाते हैं. The osmoregulatory adaptation of these animals are different from each other. इस ग्रुप का जो ऑर्गेनिज्म है इसमें asthma regulatory का जो adaptation है वो मुख्तलिफ है एक दूसरे से. Problem. Due to the drinking of sea water, excess salt is accumulated in their bodies. ये जो जानवर है ये सी वाटर अक्सर पीते हैं तो इसमें एक्सेस साल्ट होता है समंदर के वाटर पानी में जो इसके बॉडी में जमा हो जाते हैं. they have permeable surface so they face the problem of loss of water. इसका जो सरफेस है वो परमिएबल है तो इसलिए ये जो है वाटर लॉस का जो प्रॉब्लम है उसका सामना करते हैं. एडाप्टेशन. These species drinking large amount of water to replace water loss. ये जो species है ये बहुत ज़्यादा पानी पीता है ताकि उसको जो बॉडी उसने जो वाटर लॉस किया बॉडी से तो दोबारा इसको रिप्लेस करे. तो एक्सेस साल्ट जो कसरत साल्ट है सोडियम आयन कैल्शियम क्लोरीन आयन एंड सम अमाउंट ऑफ कैल्शियम आयन आर रिमूव अक्रॉस गिल. ये इसमें के थ्रू गिल के थ्रू ही रिमूव करता है. Diluent ion like Mg plus plus and calcium plus plus are secreted by the kidney. ये जो diluent mean double positive ion secreted करते हैं kidney के through. Some fishes have special salt secreting layer in the wall of rectum called rectal gland. बाद जो पेशेज है इसमें साल्ट सिक्रीटिंग के लिए
स्पेशल सेल है जिसका नाम है रेक्टल ग्लैंड्स, वो ये रिलीज करता है। These glands remove salt into digestive tract and eliminate during digestion. Uh, terrestrial animal. These animals live on land surface. Among these animals, the most successful group in arthropod and vertebrate and reptile, bird and mammal and vertebrate. ये जो एनिमल जो अक्सर ज़मीन पर रहते हैं, सरफेस पर रहते हैं, इनमें जो एनिमल मोस्ट जो सक्सेसफुल ग्रुप है वो आर्थ्रोपोड्स है, इनवर्टिब्रेटली, रेप्टाइल, बर्ड्स एंड मैमल, इनवर्टिब्रेट। These animal adopt their self according to their environment। ये जो एनिमल है वो एनवायरनमेंट के साथ अडाप्टेशन करते हैं। Problem: dehydration, which result from evaporation of water, and the major problem of these organisms। ये इसको क्या प्रॉब्लम होता है? डिहाइड्रेशन होता है। किसके थ्रू? एवापोरेशन ऑफ वाटर, जिससे जो इससे वो एवापोरेशन होता है। इसका जो मेजर प्रॉब्लम है तो वो ये है डिहाइड्रेशन। एडाप्टेशन: आर्थ्रोपोड possesses chitinous exoskeleton which prevent loss of water। आर्थ्रोपोड जो है ये मुश्तमिल होता है chitinous exoskeleton जो वाटर लॉस को प्रिवेंट करता है। Vertebrate have dead keratinized skin which help to prevent loss of water। Vertebrate में dead keratinized सेल होता है जो वाटर लॉस को प्रिवेंट करता है। Some desert animal like kangaroo rat feed on rich carbohydrate containing food which produce metabolic water। बाज जो डेजर्ट एनिमल है लाइक कैंगरू रेट जो है ये खाते हैं रिच कार्बोहाइड्रेट जो मुश्तमिल होता है विच प्रोड्यूस मेटाबॉलिक वाटर, जिससे वो मेटाबॉलिक वाटर लेता है, मतलब इसका ब्रेक डाउन करता है तो फिर इससे वाटर हासिल होता है। In order to save water, these organism produce concentrated urine। ये जो ऑर्गेनिज्म है ये क्या करता है? ये जो वाटर लॉस को जो प्रिवेंट करता है तो इसको कंसनट्रेटेड जो यूरिन है उसको ये करता है। These animal are nocturnal। these जो ये जो नेक्टोरल है। I hope you may understand my